यूएस नेवी फ्लीट का ये एयरक्राफ्ट कैरियर दुनिया के सबसे बड़े और शानदार वॉरशिप्स में से एक है, जिसे 6000 क्रू मेंबर्स के लिए कुछ यूं डिजाइन किया गया है कि इसमें तमाम लग्जरी फैसिलिटीज मौजूद हैं। ओशन में तैरता हुआ ये एयरक्राफ्ट कैरियर कई स्टोरीज बुलंद एक बिल्डिंग की तरह मालूम होता है, जिसकी लेंथ 1000 फीट से भी ज्यादा हो सकती है। ये मैसिव शिप्स समंदर में तैरते हुए एयरपोर्ट्स की तरह काम करते हैं, जिन पर फाइटर जेट्स, हेलीकॉप्टर्स और वो तमाम जरूरी सामान मौजूद होता है जो एक स्मॉल सिटी को चलाने के लिए रिक्वायर्ड है। ग्लोबल एक्सिस की वीडियो में एक बार फिर से खुश आमदीद।